Hello students, now we will discuss next topic of the chapter current electricity, that is factors on which resistance of conductor depends. Factors on which resistance of conductor depends. So there are four factors on which resistance of conductor depends. These four factors are length of the conductor, that represented by L. Second, area of cross section of conductor, that is A. Third is nature of material of conductor, and fourth is these are the four factors on which the resistance of conductor depends. Now out of these four, first two factors, these two factors are direct factors, and remaining two factors are indirect factors. ठीक है, तो पहले दो फैक्टर्स जो हैं वो डायरेक्ट फैक्टर्स बोले जाते हैं और रिमेनिंग दो जो हैं वो इनडायरेक्ट फैक्टर्स बोले जाते हैं. नाउ हाउ द रेजिस्टेंस ऑफ द कंडक्टर, रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, आर से रिप्रेजेंट करते हैं. नाउ हाउ इट विल डिपेंड्स ऑन द लेंथ ऑफ द कंडक्टर, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ऑफ. ठीक है, सो रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर इज, रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द resistance of conductor is directly proportional to the length of conductor. R is directly proportional to L. Suppose कि हमने क्या बोला कि चार फैक्टर हैं, इन चार फैक्टर में से if I am placing या if I am maintain remaining three factor at a constant, so the resistance of conductor is directly proportional to the length of conductor. मतलब मैं क्या करूं, if I am taking a conductor wire of copper material, ठीक है, having different different length but their area of cross sections are same and they are at same temperature. मैंने क्या लिए, suppose if I am taking three conductor wires of copper material which having same area of cross section, which are at same temperature but they have different length. So जिस copper wire की length सबसे ज्यादा होगी उस copper wire का resistance उतना ही ज्यादा रहेगा. Resistance is directly proportional to the length. Remaining तीन parameters जो है वो क्या रहने चाहिए, constant रहने चाहिए, मतलब cross section area constant होना चाहिए, temperature constant होना चाहिए और material same होना चाहिए. तो फिर क्या होगा, resistance is directly proportional to the length of conductor. जितनी ज्यादा लेंथ होगी उतना ज्यादा क्या होगा, एरिया, उतना ही क्या होगा, उतना ही ज्यादा रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर. ठीक है, सेकंड पैरामीटर, दैट रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, यानी आर इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू ए. सपोज इफ आई एम टेकिंग अगेन थ्री conductor wires of copper material having same length but their area of cross sections are different and all these three conductor wire at the same temperature, matlab is baar maine kya liya, teen conductor wire liye same length ke, same material ke, matlab we are taking a three copper wire, same material hai copper and they are at same temperature, to resistance jo hoga wo kiske inversely proportional hoga area of cross section ke, matlab jis कॉपर वायर का थिकनेस ज्यादा होगा, थिकनेस जितनी ज्यादा होगी एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन उतना ही ज्यादा, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन उतना ही जितना ज्यादा रहेगा रेजिस्टेंस उतना ही कम होगा. मतलब आपका जो थिक वायर होगा दैट विल ऑफर लेसर रेजिस्टेंस कंपैरेटिव टू द थिन वायर. थिन वायर का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम होता है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम होगा तो रेजिस्टेंस ज्यादा होगा, और थिक वायर का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज्यादा होता है तो रेजिस्टेंस कम होता है. तो रेजिस्टेंस इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन. ठीक है, सो
दीज टू डायरेक्ट फैक्टर्स गिव्स अ न्यू वेरिएबल एंड दैट न्यू वेरिएबल इज कॉल्ड रेजिस्टिविटी. Now R is directly proportional to L. R is inversely proportional to the area of cross section. As we include these two terms, so R is directly proportional to L by A. Now as we remove the proportionality sign, we add a constant, and that constant, ये हमने constant add किया. This constant is named as rho, and it is also it is resistivity of material of conductor. क्या है resistivity of material of the conductor. इसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं रो से. रो इज अ resistivity of material of the conductor. दिस इज अ property of material of the conductor. देखिए रेजिस्टेंस इज अ इट इज अ प्रॉपर्टी ऑफ कंडक्टर. रेजिस्टेंस इज अ प्रॉपर्टी ऑफ कंडक्टर. जबकि रेजिस्टिविटी इज अ प्रॉपर्टी ऑफ मटीरियल ऑफ द कंडक्टर. कि आपका रेजिस्टेंस वायर जो है वो किस मटीरियल का है, कॉपर का है या सिल्वर का है या एल्यूमिनियम का है या नाइक्रोम का है, किस मटीरियल का वायर है उसकी प्रॉपर्टी क्या होती है रेजिस्टिविटी. तो एक्सप्रेशन क्या बनेगा आर इज इक्वल टू रो एल बाय ए. ठीक है तो रो इज इक्वल टू आर इंटू ए बाय एल. सो दैट इज अ एक्सप्रेशन ऑफ रेजिस्टिविटी ऑफ मटीरियल ऑफ कंडक्टर. रो इज इक्वल टू आर ए बाय एल ये एक्सप्रेशन हो जाएगा. ठीक है इसमें इस एक्सप्रेशन में चार वेरिएबल है. दिस इज द रेजिस्टिविटी ऑफ मटेरियल ऑफ कंडक्टर, दिस इज द रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर, दिस इज द एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ऑफ कंडक्टर एंड दिस इज द लेंथ ऑफ द कंडक्टर. ठीक है अब इसका ऐसा यूनिट क्या होगा. देखिए रो का ऐसा यूनिट हमें पता करना है. तो रेजिस्टेंस को हम मेजर करते हैं ओम में. एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन मेजर होता है, ऐसा यूनिट एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन की होती है मीटर स्क्वायर, और लेंथ की ऐसा यूनिट होती है मीटर. तो ये मीटर से ये मीटर कैंसिल हो गया, तो ऐसा यूनिट क्या हो गई ओम इनटू मीटर. इसको रिप्रेजेंट करते हैं ओम इनटू मीटर. तो ये इसकी क्या हो जाएगी ऐसा यूनिट. तो ऐसा यूनिट ऑफ रेजिस्टेंस रेजिस्टिविटी इज ओम इनटू मीटर. नाउ अब मुझे इसको डिफाइन करना है. हाउ टू डिफाइन अ रेजिस्टिविटी ऑफ मटीरियल ऑफ द कंडक्टर डेफिनेशन. तो कैसे डिफाइन करेंगे दैट रो इज इक्वल टू आर ए बाय एल. सो इफ एल इज इक्वल टू 1 मीटर एंड ए इज इक्वल टू 1 मीटर स्क्वायर देन रो इज इक्वल टू आर. सो हाउ कैन वी डिफाइन दैट रेजिस्टिविटी इज प्रॉपर्टी ऑफ material of conductor which is numerically equal to resistance of conductor. Resistivity is numerically equal to the resistance of conductor of unit length and unit cross section area. मतलब जो resistivity है वो numerically resistance of conductor के equal है, जिस conductor का length 1 meter है और जिसका area of cross section क्या है 1 meter square. It is numerically equal to the resistance of conductor of unit length and unit cross section area. So that is a definition of resistivity. ये क्या हो जाएगा आपका definition. So the first two direct factors of resistance of conductor gives a new variable
of the current electricity and that variable is called resistivity. So resistivity ka expression kya ho jayega, rho is equals to R A by L. Kya ho jayega, rho is equals to R A by L. Discussing the numerical problems on resistivity. ठीक है, now resistivity का expression हमने क्या पढ़ा, rho is equals to R A by L. That is your numerical expression of resistivity of material of conductor. Rho is the resistivity, R is the resistance of conductor, A is the area of cross section of conductor, L is the length of the conductor. Four variable है आपके पास इस expression में, इसमें से कोई भी three variable आपको questions में given होंगे, चौथा वेरिएबल आपको क्या करना होगा, कैलकुलेट करना होगा. जैसे क्वेश्चन है, कैलकुलेट द रेजिस्टेंस ऑफ कॉपर वायर ऑफ लेंथ 5 मीटर एंड एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन 10 टू द पावर माइनस 6 मीटर स्क्वायर and resistivity of copper is 1.7 into 10 to the power minus 8 meter, 10 to the power minus 8 ohm into meter. Okay, resistivity ka unit kya hota hai, ohm into meter. ठीक है, तो आप देखिए आपको इसमें calculate क्या करना है, resistance calculate करना है, यानी R calculate करना है. आपको लेंथ कितना दिया हुआ है, L दिया हुआ है 5 मीटर. ठीक है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या दिया है, 10 टू द पावर माइनस 6 मीटर स्क्वायर, और रेजिस्टिविटी आपको दी हुई है 1.7 इनटू 10 टू द पावर माइनस 8 मीटर स्क्वायर. ठीक है, ये एक्सप्रेशन है, इस एक्सप्रेशन में ये पैरामीटर गिवन है, ये गिवन है, ये गिवन है, आपको R कैलकुलेट करना है. सो रो इज इक्वल टू R A बाय L, तो R की वैल्यू क्या हो जाएगी, रो L बाय A. R की वैल्यू क्या आ जाएगी, रो एल बाय ए, क्रॉस मल्टीप्लाई किया रो इनटू एल और ए जो है डिनोमिनेटर में आ जाएगा, तो रेजिस्टिविटी क्या हो जाएगा. ठीक है, रेजिस्टेंस कैसे कैलकुलेट होगा, देखिए R इज इक्वल टू रो की वैल्यू 1.7 इनटू 10 टू द पावर माइनस 8 इनटू एल की वैल्यू 5 अपॉन एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन 10 टू द पावर माइनस 6. तो रेजिस्टेंस कितना हो गया, ये 10, ये 10 into 10 to power minus 6, 10 to power minus 5 हो गया, ऊपर गया तो 5 हो गया, 17 into 5 into 10 to power minus 3. ठीक है, तो 85 into 10 to power minus 3 ohm, that is equals to 8.5 into 10 to power minus 2. So that is the resistance of conductor wire. तो इस क्वेश्चन में आप देखिए, इस क्वेश्चन में आप देखिए कि आपके पास चार वेरिएबल थे, चार में से आपको क्या दिए हैं, दो तीन वेरिएबल दे रखे थे, चौथा वेरिएबल आपको कैलकुलेट करना. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड वैरायटी, कैलकुलेट द लेंथ ऑफ कॉपर वायर ऑफ रेजिस्टेंस 20 ओम, डायमीटर 3 mm एंड रेजिस्टिविटी ऑफ कॉपर वायर is 1.7 into 10 to the power minus 8 ohm into E. ठीक है, तो अब इस क्वेश्चन के अंदर आपको क्या दिया है, लेंथ पूछी है. ठीक है, रेजिस्टेंस आपको दिया हुआ है 20 ओम. ठीक है, रेजिस्टिविटी आपको दी हुई है 1.7 into 10 to the power minus 8 ohm into meter. बट इस क्वेश्चन के अंदर आपको एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन नहीं देके इस बार आपको क्या दिया है, डायमीटर. डायमीटर कितना दिया है, 3 mm, तो इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो 3 इंटू 10 टू पावर माइनस 3 मीटर, ये डायमीटर ऑफ वायर दिया हुआ है. तो अब आपको कैलकुलेट क्या करना है, लेंथ कैलकुलेट करनी है. तो
तो देखिए लेंथ कैसे कैलकुलेट करेंगे, रो इज इक्वल्स टू आर ए बाय एल, तो एल इज इक्वल्स टू आर ए बाय रो, ठीक है, तो ये एक्सप्रेशन आ जाएगा एल इज इक्वल्स टू आर ए बाय रो, ठीक है। अब इसके अंदर आर आपको गिवन है, रो भी आपको गिवन है, लेकिन एरिया आपको गिवन नहीं है। एरिया कैलकुलेट करने के लिए कैसे कैलकुलेट करेंगे, अब एरिया ऑफ सेक्शन वायर का कैसा होता है, हमेशा सर्कुलर, कैसा होता है सर्कुलर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन रहेगा, तो सर्कल का एरिया क्या होता है पाई आर स्क्वायर, आर क्या है रेडियस ऑफ द सर्कल, और रेडियस नहीं दिया हुआ हमें डायमीटर दिया हुआ है, तो पाई आर की जगह डी बाय टू का स्क्वायर, तो ये हो गया पाई डी स्क्वायर बाय फोर, ए इज इक्वल टू 22 बाय 7, डी की जगह 3 इंटू 10 पावर माइनस 3 का स्क्वायर डिवाइड बाय 4, ठीक है, तो ये हो गया 22 बाय 7 इंटू 9 बाय 4 इंटू 10 पावर माइनस 6 मीटर स्क्वायर, ये आपका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन आ गया, क्या आ गया एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन आ गया, ठीक है। अब फॉर्मूला क्या है, एल इज इक्वल टू आर ए बाय रो, इस एक्सप्रेशन में वैल्यू प्लेस करें तो आपको क्या मिल जाएगी, लेंथ ऑफ द वायर, तो L इज इक्वल टू आर ए बाय रो, आर की वैल्यू है 20, ए की वैल्यू है 22 बाय 7 इंटू 9 बाय 4 इंटू 10 टू पावर माइनस 6 अपॉन रो, दैट इज 1.7 इंटू 10 टू पावर माइनस 3, ठीक है, तो L की वैल्यू देखिए 20 इंटू 22 इंटू 9 इंटू 10 टू पावर माइनस 6, 7 इंटू 4 28 इंटू 1.7 इंटू 10 टू पावर माइनस 6, ठीक है, ये माइनस 8 ऊपर जाएगा तो प्लस 8 हो जाएगा, ठीक है, और इंटू यहाँ 10 और करते हैं तो अब ये हो गया एल इज इक्वल टू 20 इंटू 22 इंटू 9 28 इंटू 17 और ये 8 और 1 9, तो ये हो गया 10 टू पावर 3, ठीक है, बाकी सारे पैरामीटर्स आप सॉल्व करेंगे, ठीक है, ये 10, ये 14, ये 7, ये 11, अब कैंसिल होगा नहीं, तो L इज इक्वल टू 99 इंटू 10 पावर 4 अपॉन 7 इंटू 17, इसको सॉल्व करेंगे दैट विल बी द लेंथ इन मीटर, तो ये आपकी लेंथ ऑफ द वायर आ जाएगी, ठीक है, तो चार वेरिएबल हैं आपके पास, लेंथ, रेजिस्टेंस, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन और रेजिस्टिविटी, इसमें से तीन वेरिएबल आपको गिवन होंगे, चौथा आपको कैलकुलेट करना है। देखिए इस क्वेश्चन के अंदर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन नहीं दे रखा था, तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या होगा, हमेशा सर्कुलर रहेगा पाई आर स्क्वायर, ठीक है, तो पाई आर स्क्वायर या फिर पाई डी स्क्वायर बाय फोर, यदि डायमीटर दिया हुआ है तो पाई डी स्क्वायर बाय फोर, इस लॉजिक से आप क्या कैलकुलेट कर लेंगे, रेजिस्टेंस या रेजिस्टिविटी कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। नाउ नेक्स्ट वैरायटी जो इसमें आपको पूछी जाती है वो क्या रहती है, सपोज नेक्स्ट क्वेश्चन इज रेजिस्टेंस ऑफ गिवन वायर ऑफ लेंथ एल इज 4 ओम, नाउ द वायर इज स्ट्रेच यूनिफॉर्मली सच दैट इट्स लेंथ बिकम्स डबल, देन फाइंड द न्यू रेजिस्टेंस ऑफ द स्ट्रेच वायर। क्वेश्चन क्या है, एक रेजिस्टेंस वायर है जिसका रेजिस्टेंस आपको क्या दे रखा है 4 ओम, लेंथ दे रखी है एल, ठीक है, एरिया क्रॉस सेक्शन दे रखा है ए, ठीक है, ये आपने सिचुएशन दे रखी है बिफोर स्ट्रेचिंग, आफ्टर अब आपने क्या किया, इस वायर को स्ट्रेच किया, आपने वायर को खींचा, खींचने के बाद इसकी लेंथ क्या हो गई डबल, तो आप वो बोल रहा है कि खींचने के बाद रेजिस्टेंस की न्यू वैल्यू जो है वो क्या रहेगी, वो आपको कैलकुलेट करना है, व्हाट विल बी द न्यू वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस आफ्टर द स्ट्रेचिंग। तो आप देखिए आपने क्या किया, ये वायर है, इस वायर को खींच के लंबा किया, तो योर प्रॉपर मटेरियल ऑफ द वायर इज सेम, जो भी मटेरियल का वायर है वो वायर सेम है, तो मटेरियल की रेजिस्टिविटी चेंज नहीं होगी, क्यों, क्योंकि कॉपर वायर सेम है तो रेजिस्टिविटी सेम रहेगी, जो भी वायर आपने लिया कॉपर का हो एल्यूमिनियम का हो सिल्वर का हो, जो भी वायर आपने इसको खींच के लंबा किया है तो उसका
रेजिस्टिविटी सेम रहेगा क्योंकि रेजिस्टिविटी इज अ प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल ऑफ द कंडक्टर. मटेरियल सेम है बिफोर द स्ट्रेचिंग और आफ्टर द स्ट्रेचिंग, आपका रेजिस्टिविटी सेम है. तो दोनों केस में आपका रेजिस्टिविटी क्या रहेगा, बिफोर स्ट्रेचिंग रेजिस्टिविटी रो है, रो वन है, आफ्टर स्ट्रेचिंग भी रेजिस्टिविटी क्या रहेगा, रो वन रहेगा. अब आपने वायर को खींच के लंबा किया है तो क्या होगा, जैसे सपोज ये वायर है, इस वायर को खींच के मैं लंबा करूंगा तो जो उसकी थिकनेस है वो थिकनेस क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी और लेंथ बढ़ जाएगी. तो जैसे लेंथ डबल हुई तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन चेंज होगा. तो हाउ मच एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन चेंज वो हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा कि आपने वायर को खींच के लंबा किया तो आपका कितना एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन चेंज हुआ वो हमें चेकआउट करना पड़ेगा. तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कैसे चेक करेंगे कि जब वायर को आपने वॉल्यूम ऑफ द वायर बिफोर स्ट्रेचिंग और वॉल्यूम ऑफ द वायर आफ्टर द स्ट्रेचिंग सेम रहेगा. ये सिलेंड्रिकल वायर है तो इसका वॉल्यूम जो है बिफोर स्ट्रेचिंग और खींचने के बाद इसका वॉल्यूम जो है वो सेम रहेगा. तो वॉल्यूम के बेसिस पे एरिया क्रॉस सेक्शन निकालेंगे. तो वॉल्यूम ऑफ वायर बिफोर स्ट्रेचिंग is equals to volume of wire after stretching. ठीक है, यानी ए वन एल वन क्योंकि वॉल्यूम होता है एरिया इंटू लेंथ इज इक्वल टू ए टू एल टू. ए वन की जगह हमने ए रखा, एल वन की जगह एल, ए टू की जगह हमें ए टू कैलकुलेट करना, एल टू की जगह टू एल. तो ए टू की वैल्यू क्या होगी, देखिए ए इंटू एल डिवाइड बाई टू एल, ये डिनोमिनेटर में आ जाएगा यहाँ. तो एल से एल कैंसिल हो गया, ए टू की वैल्यू क्या हो गई, ए बाय टू. तो एरिया क्रॉस सेक्शन क्या हो गया आपका, आधा हो गया. क्या हो गया, वायर को खींच के आपने लंबा किया तो एरिया क्रॉस सेक्शन आपका क्या हो गया, आधा हो गया. ठीक है, अब आपको क्या कैलकुलेट करना है, न्यू रेजिस्टेंस. तो हमने क्या बोला कि बिफोर स्ट्रेचिंग और आफ्टर स्ट्रेचिंग रेजिस्टिविटी सेम है. सो रेजिस्टिविटी ऑफ वायर बिफोर स्ट्रेचिंग इज इक्वल टू रेजिस्टिविटी ऑफ वायर आफ्टर स्ट्रेचिंग. सो रो वन इज इक्वल टू रो वन, यानी रो और रो सेम ले लिया, ये हो गया आर वन इंटू ए वन ऑन एल वन, ये हो जाएगा आर टू इंटू ए टू अपॉन एल टू. ठीक है, ये हो गया फोर इंटू ए की जगह, ए वन की जगह ए, एल वन की जगह एल, आर टू कैलकुलेट करना है, ए टू की जगह हमने रख दिया ए बाय टू और एल टू की जगह रख दिया टू एल. लेंथ डबल होगी, एरिया ऑफ सेक्शन आधा होगा, ये ए से ये ए कैंसिल, ये एल से ये एल कैंसिल. फोर बाय वन इज इक्वल टू आर टू बाय फोर, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, R2 की वैल्यू क्या हो गई, 4 इंटू फोर 16, कितनी आ जाएगी 16 ओम. सो दैट इज अ न्यू वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस आफ्टर द स्ट्रेचिंग. ठीक है, स्ट्रेचिंग के बाद ये आपकी क्या हो गई, न्यू वैल्यू हो गई. इज दैट क्लियर. तो ये आपका वैरायटी ऑफ क्वेश्चन हो गया. नेक्स्ट इसी में हम क्वेश्चन देखते हैं. स्ट्रेचिंग के बजाय हमने क्या किया, सपोज नेक्स्ट वैरायटी है कि सपोज हमने वायर को फोल्ड कर दिया. क्वेश्चन क्या है, अ 6 ओम रेजिस्टेंस वायर डज गेट डबल बाय फोल्डिंग. एक वायर था जिसका रेजिस्टेंस 6 ओम दे रखा है, इस वायर को जैसे ही आपने फोल्ड किया सेंटर से तो ये वायर क्या हो गया, इसका थिकनेस जो है वो डबल हो गई. अ 6 ओम रेजिस्टेंस वायर इज डबल अप बाय फोल्डिंग. सो व्हाट विल बी द न्यू रेजिस्टेंस ऑफ वायर आफ्टर द फोल्डिंग, फोल्डिंग करने के बाद उसकी रेजिस्टेंस की न्यू वैल्यू क्या हो. सो बिफोर फोल्डिंग देखिए रेजिस्टेंस कितना है 6 ओम, लेंथ हमने ले ली एल और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन हमने ले लिया ए. ठीक है,
अब आफ्टर फोल्डिंग हमने सेंटर से उसको फोल्ड किया है तो रेजिस्टेंस हमें कैलकुलेट करना है, लेंथ जो हो गई है वो एग्जैक्ट क्या हो गई है, हाफ हो गई, फोल्ड किया आपने सेंटर से उसको तो आधा हो गया, ये लेंथ एल था, यहां से आधा किया तो लेंथ आधी हो गई और एरिया क्रॉस सेक्शन उसका डबल हो गया क्योंकि वो फोल्ड डबल हो गया, हमने क्या बोला कि 6 ओम रेजिस्टेंस वायर इज डबल अप बाय द फोल्डिंग, तो उसकी थिकनेस डबल हो गई, लेंथ हाफ हो गई। अब वायर सेम है, इसकी मटेरियल सेम है तो रेजिस्टिविटी सेम रहेगी, सो रेजिस्टिविटी बिफोर फोल्डिंग इज इक्वल टू रेजिस्टिविटी आफ्टर फोल्डिंग, रेजिस्टिविटी बिफोर फोल्डिंग, ना रेजिस्टिविटी बिफोर फोल्डिंग इज इक्वल टू रेजिस्टिविटी आफ्टर फोल्डिंग, सो रेजिस्टिविटी बिफोर फोल्डिंग इज आर वन ए वन अपॉन एल वन इज इक्वल टू आर टू एल टू अपॉन ए टू, आर वन की जगह सिक्स, ए वन की जगह ए, एल वन की जगह एल इज इक्वल टू फोर्स टचिंग क्या है आर टू ए टू अपॉन एल, तो ये हो गया आर टू ए टू की जगह टू ए, एल टू की जगह एल बाय टू, ठीक है, एल से एल कैंसिल, ए से ए कैंसिल, सो सिक्स बाय वन इज इक्वल टू आर टू, ये टू ऊपर चला जाएगा इंटू फोर, सो फोर आर टू इज इक्वल टू सिक्स, तो आर टू की वैल्यू होगी सिक्स बाय फोर, ये कितना हो गया 1.5 ओम, R2 की वैल्यू क्या रहेगी 1.5 ओम। तो व्हाट वी ऑब्जर्व हियर कि जब आपने वायर को खींच के लंबा किया है, स्ट्रेच किया है, तो रेजिस्टेंस आपका बढ़ रहा है, वायर को आपने फोल्ड करके डबल किया है तो रेजिस्टेंस कम हो रहा है, तो जैसे आप फिजिकल पैरामीटर चेंज करेंगे तो आपका रेजिस्टेंस चेंज होगा लेकिन रेजिस्टिविटी सेम रहेगी। इस पूरे दोनों वैरायटी में जो हमने डिस्कस किया इसमें मटेरियल की रेजिस्टिविटी सेम रहेगी क्योंकि मटेरियल सेम है, इसमें फिजिकल पैरामीटर चेंज किए हैं तो सिर्फ रेजिस्टेंस ही क्या होगा चेंज होगा, रेजिस्टेंस की वैल्यू इंक्रीज या डिक्रीज होगी। अब इसी में एक शॉर्ट ट्रिक क्या होती है कि सपोज इफ यू आर इंक्रीज द लेंथ ऑफ द वायर एन टाइम्स बाय स्ट्रेचिंग इट then its resistance will be increased by n square time, ठीक है, जैसे आपने वायर को खींच के डबल किया तो resistance कितना हो जाएगा, यदि length आपने डबल कर दी तो resistance आपका क्या हो जाएगा 4 times हो जाएगा, यदि आपका जैसे ये आपकी initial value है और ये initial value resistance की है, ये initial value length की, खींच के आपने वायर को डबल कर दिया तो रेजिस्टेंस आपका 4 टाइम हो जाएगा, खींच के आपने लेंथ को तिगुना कर दिया रेजिस्टेंस 9 टाइम हो जाएगा, खींच के आपने वायर को 4 गुना कर दिया रेजिस्टेंस आपका 16 टाइम हो जाएगा, खींच के आपने लेंथ को 5 गुना कर दिया रेजिस्टेंस आपका 25 टाइम हो जाएगा, यानी आपने लेंथ को n टाइम्स बढ़ाया तो आपका रेजिस्टेंस कितनी टाइम बढ़ जाएगा n स्क्वायर टाइम, ये स्ट्रेचिंग का लॉजिक कि आपने वायर को खींच के अब आपने फोल्डिंग किया, यानी फोल्डिंग का मतलब आपने रेजिस्टेंस की लेंथ को n टाइम्स डिक्रीज किया तो आपका रेजिस्टेंस जो है n स्क्वायर टाइम डिक्रीज हो गया, मतलब आपने रेजिस्टेंस की लेंथ को l बाय 2 किया रेजिस्टेंस r बाय 4 हो गया, यानी जितने टाइम फोल्ड किया उतने टाइम उसका n स्क्वायर टाइम आपका डिक्रीज हो गया, लेंथ को 1/3 किया तो रेजिस्टेंस 1/9 हो जाएगा, आपने लेंथ को 1/4 कर दिया तो रेजिस्टेंस 1/16 टाइम हो जाएगा, लेंथ को आपने 1/5 कर दिया रेजिस्टेंस आपको, तो आपने लेंथ को n टाइम्स डिक्रीज किया तो रेजिस्टेंस आपका n स्क्वायर टाइम्स डिक्रीज हो गया, सो दैट इज द लॉजिक बिहाइंड द स्ट्रेचिंग एंड फोल्डिंग। सो हियर वी हैव डिस्कस्ड द टू फैक्टर्स ऑन विच द रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर डिपेंड्स, दीज आर द डायरेक्ट फैक्टर्स, इनडायरेक्ट फैक्टर्स को है वो हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे नेक्स्ट सेशन में।